सीताफल खाने के 4 अनमोल फायदे। नंबर 1, सीताफल में पोटेशियम होने से हृदय स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद होती है। नंबर 2, सीताफल में मौजूद विटामिन और मिनरल्स आपको ऊर्जा प्रदान कर सकते हैं, जिससे थकान कम होती है। नंबर 3, सीताफल में कार्बोहाइड्रेट्स और विटामिन सी के सही स्तर से शरीर के ऊर्जा स्तर को बढ़ा सकते हैं। नंबर 4, सीताफल में विभिन्न एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जो रोगों से बचाव के लिए मदद कर सकते हैं।